हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू पंडोले स्टडीज। आज हम यहाँ नीट 2022 बायोलॉजी ऑल पॉसिबल एमसीक्यूज सीरीज का वेरी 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 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज सीरीज का नेक्स्ट लेक्चर लेकर आए हैं। इसमें मैं आपको यूनिट 2 स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन प्लांट्स एंड एनिमल यूनिट का चैप्टर 6 एनाटॉमी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट का सेट 2 पढ़ाऊँगी। तो चलिए इसके क्वेश्चन आंसर्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 46, xylem and phloem are present on the same radius such a vascular bundle is called, option A radial, option B bicollateral, option C concentric, या फिर option D conjoint, and the right answer is option D conjoint. Question number 47, when xylem and phloem are arranged in an alternate manner on separate radii such a vascular bundle is called, option A radial, option B bicollateral, option C concentric, या फिर option D conjoint, and the right answer is option A radial. Question number 48, vascular bundle having cambium between the xylem and phloem is called, option A closed vascular bundle, option B open vascular bundle, option C conjoint vascular bundle, या फिर option D radial vascular bundle, and the right answer is option B open vascular bundle. Question number 49, vascular bundle without cambium is called, option A closed vascular bundle, option B open vascular bundle, option C conjoint vascular bundle, या फिर option D radial vascular bundle, and the right answer is option A closed vascular bundle. Question number 15, which one is not the part of stem, option A pericycle, option B pith, option C vascular bundle, या फिर option D cortex, and the right answer is option D cortex. Question number 51, secondary growth occurs due to the activity of, option A cork cambium, option B intervesicular cambium, option C vascular cambium, या फिर option D both A and C, and the right answer is option D both A and C. Question number 52, in stem starch sheet is equivalent to, option A pericycle, option B endodermis, option C bundle sheet, या फिर option D bundle cap, and the right answer is option B endodermis. Question number 53, in dicot stem lateral branches come out from, option A pericycle, option B cortex, option C pith, या फिर option D epidermis, and the right answer is option B cortex. Question number 54, in young dicot stem cambium is, option A single layer, option B two layered, option C multi layered, option D absent, and the right answer is option A single layer. Question number 55, intravascular cambium originate from cells of, option A medullary rays, option B cortex, option C endodermis, या फिर option D fascicular cambium, and the right answer is option A medullary rays. Question number 56, secondary xylem is, option A exarch, option B endarch, option C mesarch, या फिर option D none of these, and the right answer is option D none of these. Question number 57, widening of tree trunk is mostly due to the activity of, option A phloem, option B fascicular cambium, option C xylem primary xylem, या फिर option D secondary xylem, and the right answer is option B fascicular cambium. Question number 58, the activity of cambium is under the control of dash, option A many physiological factors, option B many environmental factors, option C both A and B, या फिर option D only photoperiod, and the right answer is option C both A and B. Question number 59, one cannot determine the age of the tree by its rings if that tree is located in which of the following forests, option A tropical deciduous forest, option B tropical evergreen forest, option C temperate evergreen forest, या फिर option D temperate deciduous forest, and the right answer is option B tropical evergreen forest. Question number 60, autumn wood or late wood is formed, option A in winter, option B in springs, option C throughout the year, या फिर option D in rainy seasons, and the right answer is option A in winter. Question number 61, in early wood is formed, option A in winter, option B in spring, option C throughout the year, या फिर option D in rainy season, and the right answer is option B
in spring. Question number 62. In spring season, cambium is dash active and produce dash wood. Option A, more or late. Option B, more early. Option C, less late. Or फिर option D, less early. And the right answer is option B, more early. In spring season, cambium is more active and produce early wood. Question number 63. In winter season, cambium is dash active and produced dash wood. Option A, more late. Option B, more early. Option C, less late. Or फिर option D, less early. And the right answer is option C, less late. In winter season, cambium is less active and produce late wood. Question number 64. Cork is impervious to water due to option A, silica in the cell wall. Option B, CaCO3 यानी calcium carbonate in cell wall. Option C, suberin in cell wall. या फिर option D, cuticle in cell wall. And the right answer is option C, suberin in cell wall. आप लोग मुझे comment करके बताइए कि suberin क्या है, और अगर आपको नहीं पता है तो आप मुझे comment करके बताइए, मैं आपको next lecture में बताऊंगी कि suberin क्या होता है. Question number 65. The collective term for phalloderm, cork cambium and cork is option A, pericycle. Option B, periderm. Option C, protoderm. या फिर option D, procambium. And the right answer is option B, periderm. Collective मतलब phalloderm plus cork cambium plus cork को periderm कहते हैं. Question number 66. Bark includes option A, all tissue exterior to vascular cambium. Option B, periderm plus secondary phloem. Option C, both living and dead tissues. या फिर option D, all of these. And the right answer is option D, all of these. सेम क्वेश्चन बार्क 67. बार्क इंक्लूड्स, बट इसके सारे ऑप्शंस बदल दिए गए हैं, यानी कि दो तरह के क्वेश्चन एक ही चीज़ पर पूछे जा सकते हैं, तो आपको हर चीज़ के लिए नीट में प्रिपेयर होना पड़ता है और आपको सब चीज़ दिमाग में रखनी होती है. इसके लिए आपको बार्क पूरा टॉपिक बहुत अच्छी तरह से पढ़कर समझना होगा, इसका पूरा कॉन्सेप्ट अच्छी तरह से समझना होगा. देखिए इसमें सेम क्वेश्चन है, बार्क इंक्लूड 67 में भी है और 66 में भी है. बार्क इंक्लूड मतलब बार्क किस किस चीज़ से मिलकर बनी होती है. सो आपको ऑप्शंस भी इसमें याद रखने होंगे. तो इसके ऑप्शंस देख लेते हैं. ऑप्शन ए, कॉर्क फेलोजन और फेलोडर्म सेकेंडरी फ्लोएम. ऑप्शन बी, सब सेकेंडरी जाइलम कैम्बियम रिंग सेकेंडरी फ्लोएम. ऑप्शन सी, सेकेंडरी जाइलम सेकेंडरी फ्लोएम. ऑप्शन डी, पेरीडर्म ओनली. एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन ए, कॉर्क फेलोजन फेलोडर्म सेकेंडरी फ्लोएम. इतना सब कुछ होता है पार्क में. क्वेश्चन नंबर 68. एट प्लेसेस द कॉर्क कंटेन एरेटिंग पोर्स कॉल्ड. ऑप्शन ए, स्टोमेटा. ऑप्शन बी, लेंटिकल्स. ऑप्शन सी, हाइडेथॉर्ड. या फिर ऑप्शन डी, नेटोफोर्स. ऑप्शन इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, लेंटिकल्स. बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं लेंटिकल्स. क्वेश्चन नंबर 69. फंक्शंस ऑफ लेंटिकल्स इज ऑप्शन ए, गैशियस एक्सचेंज. ऑप्शन बी, ट्रांसपीरेशन. ऑप्शन सी, बोथ. या फिर ऑप्शन डी, वाटर कंजर्वेशन. एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन सी, यानी कि ए एंड बी बोथ. मतलब गैशियस एक्सचेंज करना और ट्रांसपीरेशन करना दोनों ही लेंटिसल्स के फंक्शंस हैं. क्वेश्चन नंबर 70. बार्क फॉर्म्ड अर्ली इन द सीजन इज कॉल्ड डैश बार्क एंड टूवर्ड्स द एंड ऑफ सीजन कॉल्ड डैश बार्क. ऑप्शन ए, हार्ड सॉफ्ट. ऑप्शन बी, सॉफ्ट हार्ड. ऑप्शन सी, स्केली रिंग. या फिर ऑप्शन डी, रिंग स्केली. एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन बी, सॉफ्ट एंड हार्ड. तो द बार्क फॉर्म अर्ली इन द सीजन इज कॉल्ड सॉफ्ट बार्क एंड टूवर्ड्स द एंड ऑफ द सीजन कॉल्ड बार्क हार्ड बार्क. देखिए हमने बहुत ही कम टाइम में, सिर्फ 9 मिनट भी नहीं हुए हैं, और हमारे 70 क्वेश्चन यानी कि 45 से आगे 70 क्वेश्चन हो चुके हैं. थोड़े ही क्वेश्चन हमें करने इसमें बाकी है. आप ऐसे ही आसानी से बहुत ही कम टाइम में नीट के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियोस को फॉलो कीजिए. मैं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो होते हैं वही डिस्कस करके टीचर्स के साथ, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं मैं वही आपके लिए लेकर आती हूँ. और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप इन्हें अच्छी तरह से पढ़िए. और अगर आप मेरे वीडियोज़ को सिर्फ सुन भी लेंगे तो भी बहुत है नीट के लिए. बहुत आसानी से मैं आपको पूरा सिलेबस पढ़ाने की पूरी कोशिश करूंगी. और अगर आपको मेरी वीडियो लेक्चर्स क्वेश्चंस के साथ साथ थ्योरी के लिए भी चाहिए तो मैं आपको, मुझे कमेंट्स करके बताइए, मैं आपको वो भी प्रोवाइड कर दूंगी. क्वेश्चन नंबर 71. इन डाइकॉट रूट
कॉर कैम्बियम इज फॉर्म्ड बाय ऑप्शन ए कॉर्टेक्स, ऑप्शन बी हाइपोडर्मिस, ऑप्शन सी पेरिसाइकल या फिर ऑप्शन डी एपिडर्मिस। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन सी पेरिसाइकल। क्वेश्चन नंबर 72, इनलैंड प्लांट्स द गार्ड सेल डिफर फ्रॉम अदर एपिडर्मल सेल्स इन हैविंग डैश, ऑप्शन ए क्लोरोप्लास्ट, ऑप्शन बी साइटोस्केलेटन, ऑप्शन सी माइटोकॉन्ड्रिया, ऑप्शन डी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन ए क्लोरोप्लास्ट। गार्ड सेल्स सारे एपिडर्मल सेल से डिफर इसलिए होती है क्योंकि उसमें क्लोरोप्लास्ट होता है। क्लोरोप्लास्ट एक बहुत इम्पॉर्टेंट सेल एलिमेंट है, सेल ऑर्गेनल है, जो प्लांट्स में एक्सक्लूसिवली कैरेक्टर है प्लांट्स का। क्लोरोप्लास्ट सिर्फ प्लांट में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 73, द कॉर्क कैम्बियम कॉर्क एंड सेकेंडरी कॉर्टेक्स आर कलेक्टिवली कॉल्ड, ऑप्शन ए फेलम, ऑप्शन बी फेलोडर्म, ऑप्शन सी फेलोजन या फिर ऑप्शन डी पेरीडर्म। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन डी पेरीडर्म। इससे पहले एक और क्वेश्चन आया था जहाँ पे इसका कॉर्क कैम्बियम कॉर्क एंड सेकेंडरी कॉर्टेक्स कलेक्टिवली क्या कहा जाता है, तो आपको ये बात याद रखनी है कि इसे पेरीडर्म कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 74, इन रूट स्टेम ट्रांजिशन रीजन द वेस्कुलर बंडल आर, ऑप्शन ए रेडियल, ऑप्शन बी कंजॉइंट, ऑप्शन सी कोलैटरल, ऑप्शन डी नन ऑफ दीज। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन डी नन ऑफ दीज। क्वेश्चन नंबर 75, डाइकॉट स्टेम डिफर फ्रॉम डाइकॉट रूट इन, ऑप्शन ए प्रेजेंस ऑफ कॉर्टेक्स, ऑप्शन बी एब्सेंस ऑफ एंडोडर्मिस, ऑप्शन सी एब्सेंस ऑफ पेरिसाइकल एंड ऑप्शन डी पोजिशन ऑफ प्रोटोजाइलम। क्वेश्चन नंबर 76, रेडियल कंडक्शन ऑफ वाटर टेक्स प्लेस बाय, ऑप्शन ए वेसल्स, ऑप्शन बी वेसल्स एंड ट्रैकेट्स, ऑप्शन सी फ्लोएम या फिर ऑप्शन डी रे पैरेन्काइमस सेल। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन डी रे पैरेन्काइमस सेल। आप लोग एक बात और ध्यान रखिए कि सबसे मेरे वीडियो लेक्चर्स देखने से पहले आप सिर्फ एक बार एट लीस्ट एक बार एनसीईआरटी पढ़ कर आइए, समझ कर आइए, तभी आपको मेरे वीडियो लेक्चर समझ आएंगे, वरना आपको सब सर के ऊपर से चला जाएगा और आप कुछ नहीं समझ पाएंगे, क्योंकि बायोलॉजी इतनी आसान नहीं होती। अगर आपको उसके सारे टर्म्स मालूम हैं तभी ही आप उसके क्वेश्चन अच्छी तरह से कॉमन सेंस से भी सॉल्व कर पाएंगे। क्वेश्चन नंबर 77, द कॉमन बॉटल कॉर्क इज अ प्रोडक्ट ऑफ, ऑप्शन ए डर्मेटोजिन, ऑप्शन बी फेलोजिन, ऑप्शन सी जाइलम या फिर ऑप्शन डी वेस्कुलर कैम्बियम। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन डी फेलोजिन। क्वेश्चन नंबर 78, कंपेनियन सेल्स आर क्लोजली एसोसिएटेड विद, ऑप्शन ए सीव एलिमेंट्स, ऑप्शन बी वेसल एलिमेंट्स, ऑप्शन सी ट्राइकोम्स या फिर ऑप्शन डी गार्ड सेल्स। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन ए सीव एलिमेंट्स। क्वेश्चन नंबर 79, क्लोज वेस्कुलर बंडल्स लैक, ऑप्शन ए ग्राउंड टिश्यू, ऑप्शन बी कंजॉइंट कंजक्टिव टिश्यू, ऑप्शन सी कैम्बियम या फिर ऑप्शन डी पिथ। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन सी कैम्बियम। क्वेश्चन नंबर 80, वाटर कंटेनिंग कैविटीज इन वेस्कुलर बंडल आर फाउंड इन, ऑप्शन ए सनफ्लावर, ऑप्शन बी मेज, ऑप्शन सी साइकस या फिर ऑप्शन डी पाइनस। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन बी मेज। क्वेश्चन नंबर 81, आइडेंटिफाई द टिश्यू नॉट फॉर्म ड्यूरिंग सेकेंडरी ग्रोथ इन प्लांट, ऑप्शन ए फेलोजन, ऑप्शन बी वूड, ऑप्शन सी फेलम या फिर ऑप्शन डी पेरिसाइकल। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए फेलोजन। क्वेश्चन नंबर 82, एज ऑफ द ट्री कैन बी एस्टिमेटेड बाय, ऑप्शन ए इट्स हाइट एंड ग्रिथ, ऑप्शन बी बायोमास, ऑप्शन सी नंबर ऑफ एनुअल रिंग्स, ऑप्शन डी डायमीटर ऑफ इट्स हार्ड वुड। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन सी नंबर ऑफ एनुअल रिंग्स। जैसे जैसे पेड़ बड़ा होता है उसके स्टेम में एनुअल रिंग्स बनने शुरू हो जाती है, उसे देखकर एज ऑफ द ट्री डिटरमाइन की जाती है। क्वेश्चन नंबर 83, स्पेशलाइज्ड एपिडर्मल सेल्स सराउंडिंग द गार्ड सेल्स आर कॉल्ड, ऑप्शन ए कॉम्प्लीमेंट्री सेल्स, ऑप्शन बी सब्सिडरी सेल्स, ऑप्शन सी बुलीफॉर्म सेल्स या फिर ऑप्शन डी लेंटिसल्स। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन बी सब्सिडरी सेल्स। क्वेश्चन नंबर 84, कंपेनियन सेल्स आर एसोसिएटेड विद, ऑप्शन ए एक्सियल पेरेन्काइमा, ऑप्शन बी रे पेरेन्काइमा, ऑप्शन सी सीव ट्यूब्स या फिर ऑप्शन डी सीव सेल्स। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन सी सीव ट्यूब्स। क्वेश्चन नंबर 85, मेरिस्टमेटिक टिश्यूज हैव ऑल दीज एक्सेप्ट, ऑप्शन ए ट्यूबुलिन, ऑप्शन बी एस्पार्टिन, ऑप्शन सी एडेनाइन या फिर ऑप्शन डी लिग्निन। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन डी लिग्निन। क्वेश्चन नंबर 86, पैसेज सेल्स आर फाउंड इन, ऑप्शन ए एपिडर्मिस, ऑप्शन बी हाइपोडर्मिस, ऑप्शन सी पेरिसाइकल या फिर ऑप्शन डी एंडोडर्मिस। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन डी एंडोडर्मिस। क्वेश्चन नंबर 87, व्हाट इज द मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ परमानेंट टिश्यू फाउंड इन ऑलमोस्ट ऑल प्लांट्स, ऑप्शन ए
प्लेरेंकाइमा, ऑप्शन बी कोलेनकाइमा, ऑप्शन सी जाइलम या फिर ऑप्शन डी पेरेंकाइमा। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन डी पेरेंकाइमा। आप लोग मुझे बताइए कि इसमें सब इन चारों तीनों सेल्स में से, इन चारों तीनों टिश्यूज में से डेड टिश्यू कौन से है, सबसे ज़्यादा डेड सेल्स किन से कौन से टिश्यूज में पाई जाती है। ये मैंने आपको कल पढ़ाया है, तो आप लोग मुझे इसमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 88, स्टोमेटा इन ग्रास लीफ आर, ऑप्शन ए रेक्टेंगुलर, ऑप्शन बी किडनी शेप्ड, ऑप्शन डी ऑप्शन सी डंबल शेप, या फिर ऑप्शन डी बैरल शेप। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी डंबल शेप। क्वेश्चन नंबर 89, कैस्पेरियन स्ट्रिप्स अकर इन, ऑप्शन ए कॉर्टेक्स, ऑप्शन बी पेरिसाइकल, ऑप्शन सी एपिडर्मिस, या फिर ऑप्शन डी एंडोडर्मिस। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन डी एंडोडर्मिस। क्वेश्चन नंबर 90, प्लांट्स हैविंग लिटिल और नो सेकेंडरी ग्रोथ आर, ऑप्शन ए कॉनिफर्स, ऑप्शन बी डेसीडुअस एंजियोस्पर्म, ऑप्शन सी ग्रासेस, या फिर ऑप्शन डी साइकेड्स। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट था, बहुत ही कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन था कि ग्रासेस हम सब ने देखी है कि वो कितनी छोटी छोटी होती है, ग्रीन ग्रीन सी ग्रासेस होती है, उसमें सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती, क्योंकि सेकेंडरी ग्रोथ जैसे बड़े बड़े पेड़ होते हैं उनमें होती है। तो आपको ये बात याद रखनी चाहिए, और आपको ये तो बात देख के ही पता चल सकती है कि ग्रास तो बहुत छोटी छोटी ही होती है, ग्रीनरी ही होती है, उनमें ब्राउनिश जैसे बार्क तो बनती नहीं है, ट्री ट्रंक भी नहीं होता है। तो इस तरीके से हमें कुछ बायोलॉजी बहुत आसान होती है, इसे पढ़ने के लिए थोड़ा कॉमन सेंस, थोड़ा सा पढ़ाई ज़रूरी होती है, और आप ऐसे ही बायोलॉजी के 90 क्वेश्चन नीट में भी क्रैक कर सकते हैं। तो चलिए, इसी के साथ हमारा आज का लेक्चर यहाँ ख़त्म होता है। इस लेक्चर के PDF नोट्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक में दे दूँगी, आप हम उस वेब लिंक पे जाइए और इस वीडियो के PDF नोट्स विद आंसर्स वहाँ आपको मिल जाएंगे। सो गाइज, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, डू लाइक दिस वीडियो, कमेंट्स ऑन दिस वीडियो, शेयर दिस वीडियो विथ योर फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइब आवर चैनल।